क्या आपने कभी सोचा है कि रात को आने वाली ये आवाज़ सिर्फ रात को ही क्यों आती है? दरअसल ये एक मेल क्रिकेट की आवाज़ है। तो अपने पंखों को आपस में रगड़कर कुछ इस तरह से आवाज़ निकालता है ताकि फीमेल ये आवाज़ सुनकर उस तक पहुंच जाए और दोनों आपस में मिलकर मीटिंग कर सके। और कुछ क्रिकेट्स तो इतने हरामी होते हैं कि वे एक पत्ती में छेद करके आवाज़ निकालते हैं ताकि दूर बैठी हुई फीमेल्स को भी पटा सके। और ये सब कारनामे अंधेरे में होते हैं जिससे कोई भी शिकारी इन्हें नहीं देख पाता और ये दोनों आपस में मिलकर अपना काम तमाम कर लेते हैं।